ओ वाह, देखो ये बस कैसे जा रहा है। चलो इसके साथ हम लोग चलते हैं। अरे ये क्या, ये तो पुलिया पार कर रहा है ये बस। ओ नो, देखो बस के आगे कितना सारा पत्थर है। ये बस कैसे जाएगा अभी। ओ नो, देखो कितना बड़ा गड्ढा है पुलिया के नीचे। ओ नो, ये पत्थर किसने रख दिया यहाँ पे। ये पत्थर तो हटाना पड़ेगा जेसीबी का मदद से। देखो कितना सारा पत्थर है, तभी जाके बस जा पाएगा। चलो हम लोग जेसीबी लेके आते हैं। वाह, ये देखो जेसीबी। जेसीबी जेसीबी आपको थोड़ा हेल्प करना पड़ेगा, वहाँ पुलिया में पत्थर है। चलो चलो हेल्प करते हैं तुम लोगों का। ओ वाह, देखो जेसीबी भैया कितना अच्छा है, हेल्प करने आ गया है। अभी देखो सारा पत्थर हटा देगा जेसीबी भैया। ओ वाह, देखो यहाँ पे इस गड्ढा में डाल देगा सारा पत्थर। चलो चलो जेसीबी जल्दी जल्दी पत्थर को हटा दो, बस का जाने में लेट हो रहा है। वाह, देखो अभी जेसीबी काम पे लग गया है। देखो अभी हटा रहा है कैसे। देखो सारा पत्थर हटा देगा अभी ये देखो अभी 3 बचा है, बस इसको भी हटा दिया। वाह, वेरी नाइस। ओ इसको भी हटा दिया, बस लास्ट एक बचा है। ओ वाह, देखो इसको भी हटा दिया। वाह, वेरी गुड जेसीबी, वेरी गुड, बस का हेल्प करने के लिए। चलो चलो बस अभी तुम चले जाओ स्कूल, तुम्हारा लेट हो रहा है ना, जल्दी जल्दी जाओ। देखो बस कितना जल्दी जा रहा है। ओ वाह, बस का ड्राइवर कितना स्पीड चला रहा है बस। ओ वाह, यहाँ तो कार है। चलो तुम स्कूल चले जाओ। वाह, चलो हम लोग कार से कहीं और जाते हैं। चलो चलो चलो। वाह, कार कितना सुंदर है। ओ नो, ये क्या है, देखो मॉन्स्टर ट्रक डायनासोर के ऊपर गाड़ी चढ़ा दिया है। ऐसा नहीं करते, तुम पीछे आ जाओ। देखो डायनासोर को तो बहुत चोट लगा है। ओ नो, चलो इसको इसका फ्रेंड के पास छोड़ के आएंगे। चलो चलो। ओ नो, ये क्या, ट्रैक्टर में तो हल्क बैठा हुआ है। ओ नो, चलो अभी हल्क को भी उन लोगों के साथ रख के आएंगे वहाँ पे। चलो डायनासोर तुम बैठ जाओ यहाँ पे। वेरी गुड। चलो ट्रैक्टर भैया अभी हम लोग जंगल की ओर चलेंगे, जंगल में इस डायनासोर को छोड़ के आएंगे। देखो देखो, वाह, ये देखो हम लोग जंगल पहुंचने वाले हैं। वाह, ये देखो हम लोग अरे जंगल में तो पहले से एनिमल सब है। देखो, ओ वाह, कितना ज़्यादा ज़्यादा बड़ा बड़ा वाला एनिमल सब है। वाह, चलो हल्क तुम भी यहाँ पे उतर जाओ, तुम लोग यहाँ पे मस्ती करो। वाह, वेरी गुड। देखो सब कोई एक साथ रहो अभी। चलो ट्रैक्टर भैया हम लोग चलते हैं घर की ओर। वाह, देखो पुलिया कितना सुंदर है। ओ वाह, चलो चलो ट्रैक्टर तुम यहाँ पे अपना घर में रुक जाओ। चलो अभी मॉन्स्टर ट्रक तुम साइड में आ जाओ। चलो चलो हम लोग चलते हैं आगे। ये देखो, ओ वाह, अरे ये क्या है, अरे इस ट्रैक्टर में तो ऑलरेडी एक एनिमल खड़ा है। अरे इसको तो पहुंचाना था, हम लोग तो भूल गए। चलो इसको पहुंचा के आते हैं पहले। चलो चलो ट्रैक्टर भैया, हम लोग इसको जंगल में छोड़ के आते हैं। ओ वाह, पुलिया पार कर रहे भी हम लोग। ओ वेरी नाइस। देखो पहुंचने वाले हैं जंगल, वाह पहुंच गए हैं। देखो चलो तुम भी यहाँ पे चलो, तुम भी यहाँ पे घास फूस खाओ। वेरी गुड, तुम्हारा फ्रेंड सब यहीं पे है। चलो चलो ट्रैक्टर हम लोग वापस जाते हैं। वाह, ये देखो ये तो पुलिया है। चलो चलो पुलिया पार करो जल्दी से। वाह, हम लोग पहुंच गए अपना घर। चलो अभी अरे ये तो घोड़िया है, ये तो डोरेमोन है। वाह मॉन्स्टर ट्रक, चलो अभी तुम, चलो चलो। वाह, चलो मॉन्स्टर ट्रक। अरे ये क्या, यहाँ तो ऑलरेडी एक एनिमल खड़ा है। देखो चलो अरे ये तो गिर गया। चलो इसको हम लोग ट्रैक्टर से पहुँचा के आते हैं, इसको अपना फ्रेंड के पास जाना है। ओ वाह, चलो हम लोग इसको भी पहुँचाते हैं। चलो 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 लोड हो जाओ इसमें, मेरा ट्रैक्टर में। वाह, अभी चलो तुमको हम जंगल में छोड़ के आएंगे।
अभी कोई कुछ नहीं बोलेगा तुमको। वाह, हम लोग जंगल पहुंच गए हैं। अभी देखो, यहाँ पे उतर जाओ तुम। वाह, तुम इसके साथ रहो। देखो तुम्हारा फ्रेंड लोग यहीं पे है। चलो ट्रैक्टर भैया, अपना घर चलो। वाह, हम लोग वापस अपना घर की तरफ चल दिए। देखो, यहाँ पे हम लोग अपना घर पहुँच गए। देखो देखो, मेरे पास कितना सारा ट्रैक्टर है। ओ